अस्सलामुअलैकुम गाइस। और आप लोग कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, मैं भी बिल्कुल ठीक। और आज मैं बना रही थी नहारी, जिसके लिए मैंने सब सामान रेडी करके रख लिया है। ये नहारी का पैकेट है, ये लहसुन अदरक है, चिकन है जो मैंने धो के रख लिए है। अब पहले हम डालते हैं ऑयल। तो स्पाइसेस अपने पास से भी ऐड कर देते हैं। डालेंगे लहसुन अदरक और जो एक्स्ट्रा मसाला हमने ऐड करे थे। लहसुन अदरक डाल के इसको अच्छी तरह भून लिया। इसमें इस डालेंगे नहारी का पैकेट। मसाले को अच्छी तरह भून लिया। अब मैं इसके अंदर पानी डाल के इसको थोड़ा गलने के लिए छोड़ दूँगी। और ये मैंने रोगन निकाल के अलग रख लिया है। हमारा भुन गया है। तो हम इसको पानी में ऐड करके नहारी में ऐड करते हैं। आटे को नहारी में ऐड करते हैं आहिस्ता आहिस्ता। फाइनल लुक। और हमारे घर में कोई अदरक, हरी मिर्ची, नींबू वगैरह पसंद नहीं करता, तो इस वजह से मैं नहीं डालती। और आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कैसी बनी।